हेलो दोस्तों, अगर आप सोशल मीडिया पर काम करते हो, सोशल मीडिया के लिए कंटेंट बनाते हो, चाहे आप एक यूट्यूबर हो, चाहे इंस्टाग्राम पर काम करते हो, तो आपको साउंड इफेक्ट की हमेशा नीड होती होगी। तो ये साउंड इफेक्ट कहाँ पर मिलेंगे, कहाँ से इन्हें फ्री में डाउनलोड कर सकते हो विदाउट किसी कॉपीराइट के। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा, वहाँ से ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से कोई भी एक फोटो इंपोर्ट कर लेना है। उसके बाद म्यूजिक वाले ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर आपको इफेक्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सर्च बार पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर सर्च करना है, लेकिन सर्च क्या करें, हमें तो साउंड इफेक्ट के नाम ही नहीं पता। वो सब वीडियो में लास्ट में बताऊंगा, वीडियो में लास्ट तक बने रहे। फिलहाल के लिए हम कीबोर्ड साउंड सर्च कर लेते हैं। तो फाइनली आप देखें, यहाँ पर कई तरह के साउंड इफेक्ट आ गए हैं। आप यहाँ पर इनको सुन भी सकते हो और यूज पर क्लिक करके इनको टाइमलाइन पर इंपोर्ट कर लेना है। ऐसे आप एक एक साउंड सर्च करके बहुत सारे साउंड इफेक्ट बना सकते हो। अब मैं आपके सामने साउंड इफेक्ट प्ले करूंगा, तो आपको इनको गौर से सुनना और एक एक साउंड इफेक्ट को नोट कर लेना है, लिख लेना है। आई होप अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस चैनल पर हम नॉलेजेबल और टैक्स से रिलेटेड और यूट्यूब से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहते हैं।